सफर है, सबर है, तुझ पर नजर है, खबर है। अगर नहीं तो बात सुन गौर से, ना आसान ना मुश्किल ये रास्ता किसी भी मोड़ पे। वो सोच है तेरी, वो सोच है तेरी इर्द गिर्द जिसके बनता ये रास्ता सुकून भी फिजूल भी। है तेरी ही नीयत तले जिसके दिखाएगा यही रास्ता भूल भी हसूल भी। पर हाँ, होगा कुछ भी आगे